एक्सपर्ट चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं अक्षय अमृत और आज हम बात करने जा रहे हैं ओरिएंट आर्कटिक एयर और वी-गार्ड हाइज सीलिंग फैन के कंपैरिजन के बारे में। हमने पहले दो अलग वीडियोस में इन दोनों फैंस की अनबॉक्सिंग और रिव्यू करके बताया है, आप वहां भी देख सकते हैं। यहाँ हम इन दोनों फैंस को साथ में रखकर कंपेयर करने जा रहे हैं और बताने जा रहे हैं कि क्या इनकी फीचर्स हैं, क्या स्पेसिफिकेशन है और क्या दोनों में डिफरेंसेस होते हैं। दोस्तों, ये ओरिएंट आर्कटिक एयर 1400-1500 की प्राइस रेंज में हमें मिल जाता है। वी-गार्ड हाइज 1500-1600 की प्राइस रेंज में मिलता है। ये दोनों ही बड़े ब्रांड के फैंस हैं, तो इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे, इनकी स्पीड के बारे में, इनकी एयर डिलीवरी, इनके पावर कंजम्पशन और इनकी बनावट के बारे में हम बात करेंगे। पूरा कंपैरिजन में बताऊं, इसके लिए आप वीडियो को आखिर तक देखते रहें। अब हम इन दोनों फैंस को अनबॉक्स करके इनकी मोटर दिखाते हैं। तब तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आपको हमारे और भी वीडियोस मिलते रहे। फैंस को अनबॉक्स करने पर हमें कुछ इस तरह की मोटर्स मिलती हैं। ये ओरिएंट आर्कटिक एयर की मोटर है, देखिए आप, बढ़िया मोटर है, पावरफुल है। ये वी-गार्ड हाइज की मोटर होती है, ये कुछ ज्यादा पावरफुल है ओरिएंट आर्कटिक एयर के मुकाबले। दोनों ही अच्छी मोटर्स हैं। वी-गार्ड हाइज थोड़ी ज्यादा पावरफुल है इस ओरिएंट आर्कटिक एयर के मुकाबले। अब दोनों की स्पीड की बारे में बात करें तो ओरिएंट आर्कटिक एयर 380 रिवॉल्यूशंस प्रति मिनट के साथ हमें मिलता है। वहीं वी-गार्ड हाइज की बात करें तो ये भी 380 रिवॉल्यूशंस में ही होता है। दोनों की स्पीड सेम है, 1 मिनट में 380 बार घूमेंगे दोनों फैंस। दोनों की एयर डिलीवरी की बात करें तो ओरिएंट आर्कटिक एयर की एयर डिलीवरी होती है 230 क्यूबिक मीटर प्रति मिनट की, वहीं वी-गार्ड हाइज की होती है 215 क्यूबिक मीटर प्रति मिनट की, यानी कि ओरिएंट आर्कटिक एयर की एयर डिलीवरी ज्यादा होती है। दोनों की पावर कंजम्पशन की बात करें तो दोनों ही 78 वॉट्स का पावर कंज्यूम करते हैं। 78 वॉट यानी कि लो है, बहुत ज्यादा पावर कंज्यूम नहीं करते हैं। आप इन्वर्टर पर भी इन दोनों फैंस को चला सकते हैं। दोनों फैंस में डबल बॉल बेरिंग्स यूज किए गए हैं इन मोटर्स के अंदर और दोनों ही कॉपर वाइंडिंग वाली मोटर में आते हैं। 100% कॉपर वाइंडिंग होती है इनमें और दोनों का बॉडी टाइप एल्यूमिनियम का है। ब्लेड्स भी इनकी एल्यूमिनियम की होती है और दोनों की वारंटी की बात करें तो 2 साल की ऑन साइट वारंटी हमें मिलती है, जिससे कि हम अपने घर पर भी सर्विस के लिए रजिस्टर कर सकते हैं, रिक्वेस्ट कर सकते हैं, आपके घर पर सर्विस मिल जाती है वारंटी पीरियड में। दोस्तों, अब इन दोनों फैंस की ब्लेड्स को मैं लगा कर दिखाता हूँ कि ये दोनों फैंस सीलिंग में लगाते हैं तो कैसे लगते हैं ब्लेड लगाने के बाद में। दोस्तों, ब्लेड्स लगाने के बाद दोनों फैंस कुछ ऐसे दिखते हैं। ये ओरिएंट आर्कटिक एयर और ये वी-गार्ड हाइज, देखें दोनों ही खूबसूरत लगते हैं। ये नॉर्मल ब्राउन कलर है, ये चेरी ब्राउन कलर है, दोनों ही खूबसूरत हैं और दोनों की ब्लेड्स एल्यूमिनियम की है। मैंने बताया था आपको, दोनों ही बैलेंस्ड ब्लेड्स हैं, एरोडायनामिकली बैलेंस्ड हैं और इस तरह का व्हाइट पेंट अगर आपके सीलिंग का है तो वहां भी ये सूट करते हैं दोनों कलर, क्योंकि अपोजिट कलर होता है और अगर फर्नीचर है रूम में तो उस पर भी ये मैच करने वाले हैं दोनों फैंस। तो दोस्तों, ये दोनों फैंस ही बढ़िया है, क्वालिटी बढ़िया है दोनों की, एयर डिलीवरी और स्पीड भी देखें आप तो 380 आरपीएम है, सब कुछ अच्छा है। मोटर वी-गार्ड हाइज की हैवी है, प्राइस भी वी-गार्ड हाइज का थोड़ा ज्यादा है। तो आप दोनों में से जो फैन लेना चाहते हैं वो खरीद सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां से आप ऑर्डर कर सकते हैं और आपको अच्छा प्राइस वहां पर मिल जाता है। तो दोस्तों, आपको ये कंपैरिजन वाला हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।